जय श्री राम दोस्तों। तो मेरे पास एक पीडी आया है 4440 का। इसमें देखिए प्रॉब्लम क्या है कि वॉइस ये फट रहा है। ठीक है, तो वॉइस किस वजह से फटता है? तो आपका ये कंडेंसर भी फटा हुआ रहेगा तो हमिंग आएगा, वॉइस फटेगा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको सप्लाई लगा कर दिखाता हूँ। देखिए किस तरीके से ये वॉइस निकाल रहा है। देखिए ये इसका प्रॉब्लम है। अब देखिए इसका ये प्रॉब्लम कहाँ से है। इसका जो प्लस का सप्लाई है वो डिस्कनेक्ट हो गया है। ये जो जम्फर है वो जलकर ख़त्म हो गया, बर्न हो पड़ा है। तो इसे खोलकर मुझे जम्फर को ओके करना होगा। उसके बाद देखते हैं इसका क्या कंडीशन है, क्योंकि हाई एम्पियर जाने की वजह से ये ख़त्म हो गया है। यहाँ पे यदि एक नज़र आप डालोगे तो ये जम्फर के साथ साथ इसका प्रिंट भी जला हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको प्रिंट को तो सही नहीं कर सकते, बट यहाँ पे एक जम्फर मारेंगे डीसी वायर से। ये प्रिंट तभी जलता है जब आईसी शॉर्ट हो जाता है। तो ये आईसी ख़राब है। अभी आईसी को मुझे चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें स्पीकर का लूप कनेक्ट करके यहाँ पे सिग्नल का जो 2 नंबर का लूप होता है, ये इस पे हाथ को रखते हैं तो कोई भी साउंड नहीं आता है। मैं आपको चेक करवा रहा हूँ। देखिए स्पीकर का वायर मैंने कनेक्ट कर दिया है। यहाँ से पावर मैंने दिया, देखिए पावर आ गया है। और यहाँ से यदि हम सप्लाई को कनेक्ट करते हैं, जैसे ये प्लस का सप्लाई है, कनेक्ट करने के बाद यहाँ से जैसे ही हम हाथ को टच करते हैं तो कोई भी रिएक्शन साउंड में नहीं आता है। और मल्टीमीटर से आईसी को चेक नहीं किया जाएगा और ना ही किया जाता है। तो अब हम आईसी को अनुमान लगा के चेक कर सकते हैं, और आईसी को इसी तरीके से चेक किया जाता है। तो आईसी को चेंज करने के बाद देखते हैं इसका क्या रिजल्ट रहता है। यदि आप यहाँ पे नज़र डालो तो देखिए यहाँ पे आईसी जो है फटा हुआ है। इतना हैवी शॉर्ट हुआ है कि ये फट गया है। तो उसी कंपनी का मैं आईसी लगाऊंगा, CD 4440। Pay by TF card. यहाँ से देख सकते हो वायर वायर में। दोस्त वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।